तो आज का टॉपिक है हर्ट साउंड। तो हर्ट साउंड के अंदर क्या होता है कि हर्ट के जब अपन ऑस्कल्टेशन करते हैं, मतलब स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, तो उसके अंदर कौन कौन से अपने को साउंड सुनाई में आते हैं। तो उन सब के लिए पहले अपने को पता होना चाहिए कि किस किस के कौन कौन से साउंड्स होते हैं। ओके, तो हर्ट जब नॉर्मल रहता है, एकदम नॉर्मल पोजीशन में, जब एट्रिया का सिस्टोल होता है, मतलब एट्रिया में हल्का सा कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो 30% वेंट्रिकुलर फेल होता है, ये पता है, ठीक है। इसके बाद जब पहला जो हर्ट साउंड है, जो फर्स्ट हर्ट साउंड है, वो सुनाई देता है S1 का। S1 क्या होता है, M1 और T1। M1 क्या है, मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व। मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व का बंद होने का जो साउंड है वो होता है S1। इसको अपन कहते हैं लब, ठीक है। इसी टाइम पे आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन भी होता है। मतलब क्या होता है, इस टाइम पे सारे जो हार्ट के वॉल्व्स है वो बंद रहेंगे। कौन कौन से वॉल्व्स, मिट्रल वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व, ऑर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व, सारे बंद रहेंगे। और एकदम थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्शन जो होगा उसे बोलेंगे आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। इसके बाद जो अगला प्रोसेस है, उसमें क्या होता है, सबसे पहले बल्जिंग होती है M1 और T1 की। जब प्रेशर जनरेट होता है वेंट्रिकल्स के अंदर, तो हल्का सा जो है बल्ज होएगा मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व। उसके बाद एक साउंड आता है इजेक्शन क्लिक। ये नॉर्मली सुनाई नहीं देगा, वैसे एबनॉर्मल साउंड होता है क्योंकि इसका इंटेंसिटी बहुत कम रहती है। तो इजेक्शन क्लिक जो होता है वो ऑर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व के ओपन होने पे आता है, ठीक है। ये जो ऐसा इमेज बनाया हुआ है, ये यहाँ पे जो होते हैं ये होते हैं इजेक्शन क्लिक, इनका साउंड आता है। तो इसके बाद क्या है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ, भाई वेंट्रिकुलर कॉन्टैक्ट होगी, तो वेंट्रिकुलर जैसे कॉन्टैक्ट हुई ब्लड वापस गया ऊपर, ठीक है। इसके बाद आता है सेकंड हर्ट साउंड S2। वो होता है ऑर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व के बंद होने पे, ठीक है। M1 T1 ऑलरेडी क्लोज। इस टाइम तक जो ऊपर वाले जो वॉल्व थे वो बंद हो चुके थे। और इसी वक्त आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन भी होता है। इसमें क्या होता है कि जब हार्ट है जो एकदम नॉर्मल रहेगा, रिलैक्स करेगा, इस टाइम पे सारे हार्ट के जो वॉल्व है वो बंद रहेंगे और हल्का हल्का जो अपना उसमें गया था सर्कुलेशन में, लाइक लंग वाले उसमें जो ब्लड वो वापस आएगा, ठीक है, ठीक है। उसके बाद जैसे होगा M1 और T1 का ओपनिंग, यहाँ पे आएगा ओपनिंग स्नैप, ठीक है। इस टाइम पे क्या होता है, 70% रैपिड वेंट्रिकुलर फिल होता है, जैसे ओपन हुए वॉल्व और जो वेंट्रिकल्स फिल होती है ब्लड से वापस, ऐसे ऐसे होता है। तो अब हम कौन कौन से साउंड सुनेंगे, सुन सकते हैं अपन S1 इजेक्शन क्लिक, S2 और ओपनिंग स्नैप, ये जो होते हैं जो अपने को सुनाई देंगे, ठीक है। तो S1 जो होता है, जैसा कि अपन ने पढ़ा, M1 और T1 के बंद होने पे होता है, जिसको लब कहते हैं। इजेक्शन क्लिक होता है, नॉर्मल होता है, जो सुनाई देगा, मगर पैथोलॉजिकल में वेल्वुलर ऑर्टिक स्टेनोसिस में सुनाई देगा क्योंकि इस टाइम पे इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। S2 है, नॉर्मल साउंड रहेगा A2 और P2 के बंद होने का, इसको कहते हैं डब साउंड, ठीक है। ओपनिंग स्नैप जो होता है नॉट नॉर्मल होता है, मतलब नॉर्मल नहीं होता है, सुनाई नहीं देगा नॉर्मली। पैथोलॉजिकल कंडीशन में क्या होता है, मिट्रल वॉल्व स्टेनोसिस में होता है, इसमें इंटेंसिटी जो है बढ़ जाती है ओपनिंग स्नैप की, ठीक है, ठीक है। नॉर्मल जैसा कि अपने को पता है, सिस्टोल कम समय का होता है, डायस्टोल ज़्यादा समय का होता है, ठीक है। तो अब आते हैं कैसे कैसे सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले S1 आएगा, फिर आता है इजेक्शन क्लिक, फिर आएगा S2, फिर ओपनिंग स्नैप, फिर आएगा वापस S1। अब S2 और S1 के बीच में, मतलब डायस्टोलिंग के टाइम पे S3 और S4 भी आता है, ये भी हर्ट साउंड होता है, मगर ये एबनॉर्मल है, ठीक है। और S1 से S2 जो होता है सिस्टोल, और S2 से S1 क्या होता है, डायस्टोल होता है, ठीक है। अब देखा अपन ने, इसमें आता है जो डायस्टोल है, डायस्टोल के अंदर आता है भाई प्रोटोडायस्टोल आता है और डायस्टेसिस आता है। प्रोटोडायस्टोल क्या होता है कि टाइम पीरियड होता है किस किस के बीच का, एंड सिस्टोलिक एंड द क्लोजर ऑफ द ऑर्टिक वॉल्व। मतलब जैसे ही सिस्टोल खत्म हुआ और उसके बाद जैसे ही ऑर्टिक वॉल्व बंद होगा, तो उसके बीच का जो टाइम होता है उसको प्रोटोडायस्टोल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद डायस्टेसिस, मॉनिटरी पीरियड ऑफ लास्ट कार्डिक मोशन होता है, आफ्टर रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग शुरू हो जाती है, ये होता है डायस्टेसिस। अब आते हैं एबनॉर्मल हार्ट साउंड के ऊपर, S3 एंड S4। S3 को वेंट्रिकुलर गैलोप रिदम भी कहते हैं, S4 को एट्रियल गैलोप रिदम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है S3, फेस ऑफ रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग। नॉर्मल होता है, नॉर्मल सुनाई देगा चिल्ड्रन के अंदर, प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर और एडल्ट अप टू 35 ईयर ओल्ड के अंदर, ये सुनाई देगा। S4 जो साउंड है ये हाई इंटेंसिटी साउंड सुनाई देगा किसके अंदर, लॉन्ग स्टैंडिंग हाइपरटेंशन के अंदर। लेफ्ट वेंट्रिकुलर क्या होता है, इसके अंदर हाइपरट्रॉफी हो जाती है, ठीक है। तो जब लेफ्ट वेंट्रिकुलर की हाइपरट्रॉफी हुई तो ऑब्वियसली राइट लेफ्ट आर्टरिया भी हाइपरट्रॉफी हो जाएगा, क्योंकि उसको भी ज़्यादा वो करना पड़ेगा, प्रेशर लगाना पड़ेगा ब्लड को भेजने के लिए। तो आर्टरिया की जब हाइपरट्रॉफी होगी तो पावर जनरेट ज़्यादा करनी पड़ेगी ब्लड को पुश करने के लिए, इट विल कॉज टर्बुलेंस। जो टर्बुलेंस जो आएगी उसकी वजह से S4 साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब कुछ इसमें बातें, पहली जो स्टेथोस्कोप के डायफ्राम जो उससे होता है तो हाई पिच साउंड सुनाई देता है, ठीक है। अब हाई पिच साउंड कौन कौन से होते हैं, S3 S4, ट्यूमर प्रॉप साउंड और मर्मर ऑफ मिटल स्टोनोसिस को छोड़ के बाकी सब क्या होते हैं, हाई पिच साउंड होता है, ठीक है। तो
ये सारे साउंड कौन से हैं? ये लो पिच साउंड है। लो पिच साउंड कौन कौन से होते हैं? देख लिया अपन ने, S3 S4 ट्यूमर प्रॉप साउंड एंड मर्मर ऑफ मिटल स्टोनोसिस। ठीक है, तो ये लो पिच साउंड कहाँ से सुन सकते हैं? कि बेल से सुन सकते हैं। तो बेल स्मॉलर साइड, बेल क्या होता है? ये स्टेथोस्कोप होता है। स्टेथोस्कोप का ये स्मॉल जो पार्ट होता है इसको अपन बेल कहते हैं, और ये जो बड़ा जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं डायफ्राम। तो यहाँ से सुनाई देता है। अब ये जो बाकी चीज़ें हैं, ये ट्यूमर पॉप साउंड, मर्मर ऑफ मिटल स्टोनोसिस, ये आगे पढ़ेंगे।